हाय गैस, ये मैंने टाइल लगा दी है और मेरा हेल्पर ये टाइल पे ग्रुपिंग कर रहा है। अभी ये ग्रुपिंग होने के बाद वीडियो दिखाऊंगा कि कैसे ग्रुपिंग करके क्लीन दीवार हो चुकी है। देख, ये कर रहा है। अब ये टाइल पे ग्रुपिंग और इधर कंप्लीट काम हो चुका है। इधर शिफ्टिंग हो रही है। मैंने पेंट वगैरह सारा कुछ हो गया है इसमें और क्लीन हो चुका है। फ्लैट ये रहने के लिए तैयार बंदा है। ये देखो, सोफे वगैरह मंगा दिए हैं। सारे नए सोफे आए हैं, कुर्सियाँ नई आई हुई हैं। धीरे धीरे सामान शिफ्टिंग हो रहा है। सर्दी का मौसम है, हीटर भी लगा रखा था। अब ये दीवार कंप्लीट होने जा रही है। इसको देखते रहिए आप कैसे क्लीन होती है। ये बिजली का पॉइंट उखड़ चुका है, इसको अभी लगा के दिखाएंगे। और आज कल बारिश हो रही थी, इसलिए कल काम पूरा नहीं हो पाया था। देख लीजिए आप, झूमर भी लगा रखा है। मैं जला के दिखाता हूँ। अभी इसका सही कनेक्शन नहीं है, पूरा जलेगा ये। देख लीजिए, अभी एक ही कनेक्शन चल रहा है इसका। बाकी दूसरा झूमर दिखाने जा रहा हूँ मैं आपको। ये लाइट का भी काम किया हुआ है। देखिए गैस, देख लीजिए आप, ये सारा काम हैंड ओवर हो चुका है। अब इसमें मालिक रहने को तैयार है। जो भाई नए बिजली वाले, टाइल वाले सीखना चाहते हैं, इस चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें।